Okay, so let's start with next question, question number 11. A series of N1 capacitors, each of capacity C1, is charged to a potential difference of 3 volt. Another parallel combination of N2 capacitors, each of capacity C2, is charged to a potential difference V. The total energy stored in both the combination is same. The value of C1 in terms of C2 is. Simple question है, अच्छा question है. पहले केस में हमारे पास N1 कैपेसिटर है और हर एक का कैपेसिटी C1 है एंड दे आर चार्ज टू पोटेंशियल डिफरेंस 3 वोल्ट. आपको पता होना चाहिए कि व्हेन यू हैव N कैपेसिटर्स इन सीरीज तो सीरीज कॉम्बिनेशन में एज यू नो इक्विवेलेंट कैपेसिटी इज गिवन बाय. तो ये थोड़ा सा यू नीड टू नो दिस प्रॉपरली because series combination mein you have equivalent as C1 by N1 because series combination mein kya hota hai you already know this. Okay, 1 by CS equal to 1 by C plus 1 by C2 plus 1 by C3 so on so forth. So ye series combination ke liye hai aur pehla combination series combination hai. Okay, and they are charged to a potential difference of 3 volt. To potential difference jo hai yahan pe main let us say V1 is 3 volt aisa bol sakte ho. Okay, energy stored E1, as you know, energy stored is given by half CV square. So half C1 V1 square, bol sakte aap. You can say half CV square, something like this. Okay, so in this case, C is C equivalent. C equivalent is C1 by N1. Or V is 3 volt. 3 volt matlab 3 ka square. So 9 aa jayega ye. So you can see 3V. Therefore, you will have E1 equal to half C1 by N1 9 times of V. ठीक है, अभी यहाँ पे V लिखो मत लिखो doesn't matter. It does not matter at all. Okay, good. तो ये आपका आ गया पहले केस का energy stored. This is energy stored in the first case. Okay. Similarly, in the second case, parallel combination of N2 capacitors. Parallel combination of N2 capacitors. So in second case, you will have C equivalent equal to. So the second case hai. As you know, agar aapke paas N capacitors hai in parallel, to usme equivalent capacity hota hai N times of each. So you should know that this is N2 C2. Similarly, E2 will be equal to 1/2 C, लेकिन C equivalent यहाँ पे क्या है N2 C2 into V square और second case में V की value सिर्फ 1 volt है या फिर V volt है doesn't matter. आप अगर यहाँ पे V लिखोगे यहाँ पे V लिखोगे कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं लिखोगे तो भी फर्क नहीं पड़ता. क्यों नहीं पड़ता आपको समझेगा बाद में, हम divide करने वाले हैं, divide करेंगे तो cancel out हो जाता है. तो E2 is equal to 1/2 N2 C2. Right now they are saying कि दोनों में energy stored जो है वो same है, so E1 equal to E2 है ऐसा हमने बोला है. तो you have 1/2 C1 by N1 into 9 equal to 1/2 N2 C2 and the value of C1 in terms of C2 ऐसा पूछा है, तो ये half of तो गया, तो C1 is equal to 1/9 N2 by N1 into C2. Okay, as I can see, you have this option somewhere. N2 by nahi hai, N2 multiplied by hai. So it's not N2 by N1, it is N2 into N1. So this is N1 N2 C2. Okay, so as I can see, this is here in option number A. तो इस क्वेश्चन में करना क्या था, इस क्वेश्चन में सिर्फ आपको इतना ही करना है कि आपको सबसे पहले एनर्जी का फॉर्मूला बताना चाहिए. एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर्स हाफ सीवी स्क्वायर. पहले केस में N1 नंबर ऑफ कैपेसिटर्स, हर एक का कैपेसिटी C1 था, वो सीरीज में कंबाइन करके रखे है, तो इक्विवेलेंट कैपेसिटी आपको पता होनी चाहिए, दैट इज C1 बाय N1. ओके, तो आपको एनर्जी स्टोर्ड मिल जाएगा 1/2, यहाँ पे सिर्फ सी इक्विवेलेंट की वैल्यू डालोगे आप, दैट्स इट. Okay, similarly in second case you have all the capacitors, N2 number of capacitors of capacity C2 in parallel combination.
पैरेलल कॉम्बिनेशन में सी इक्विवेलेंट इज एन टू सी टू, दिस इज व्हाट यू शुड नो. वी टू तो वी है, ए टू इज वन हाफ, हाफ सी इक्विवेलेंट वी स्क्वायर. सो इवन ए टू दोनों केसेस का इक्वल बोला है तो आप उसको इक्वेट करोगे. वंस यू इक्वेट दिस एंड यू हैव सी वन इन टर्म्स ऑफ सी टू. इजी क्वेश्चन था. नेक्स्ट क्वेश्चन, when three capacitors of equal capacities are connected in parallel and one of the same capacity is connected in series with its combination, the resultant capacity is 3.75 microfarad. The capacity of each capacitor is, acha question hai, simple hai. So they are telling you ki aapke paas teen capacitor hai equal capacity ke, 1, 2, and 3, and these are in parallel with another of same capacity which is in series. Okay, so C, C, C and C. और इसका जो equivalent होगा, मतलब जो final simplified होगा, that is 3.75 microfarad. तो equivalent capacity of this combination is 3.75. अब आपको ऑलरेडी पता है कि ये तीन अगर पैरेलल में है तो यू ऑलरेडी नो दिस सर्किट कैन बी मॉडिफाइड टू गिव यू. पैरेलल में आपको पता है एडिशन होता है, तो ये जो आएगा सी पी, सी पैरेलल विल बी 3C, और 3C के साथ एक C ये सीरीज में है. अब तो दिस इज C इक्विवेलेंट, देयरफॉर यू कैन से दैट 1 upon C equivalent equal to 1 upon CP plus 1 upon C. 1 upon CP, CP is 3C and this is C. So 1 upon C equivalent aa gaya. Therefore, you will have 1 upon C equivalent equal to 1 by C common. 1 plus 1 by 3 is 4 by 3. 4 by 3. So ye aapke paas mil jayega aapko. C equal to, kyunki aapko C find karna hai. हमको पूछा गया है व्हाट इज कैपेसिटी ऑफ ईच कैपेसिटर, तो सी फाइंड करना है. तो 4 बाय 3 इनटू सी इक्विवेलेंट, तो 4 बाय 3 इनटू सी इक्विवेलेंट इज 3.75. ओके, तो जस्ट सॉल्व दिस, हो गया ये 1 जा 2 जा 5 जा 1.25 इनटू 4 4 इनटू 1.25 इज 5 5 माइक्रोफैराड कैपेसिटी ऑफ ईच कैपेसिटर, ऑप्शन नंबर ए. तो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, आपको सिर्फ इतना बोला है कि तीन इक्वल कैपेसिटी के कैपेसिटर पैरेलल में है और चौथा इक्वल कैपेसिटी का इस कॉम्बिनेशन को सीरीज में है, राइट. एंड इस पूरे सर्किट का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस है 3.75 माइक्रोफैराड. तो एज यू नो सी, सी एंड सी ये तीनों पैरेलल में है तो ये 3C बन जाएगा, ये सी तो एज इट इज रहेगा. फिर 3C और C they are in series and then that's why you have written this and finally C equivalent की value आपको दी है and just putting the values you can solve for capacity of each capacitor. Next question, two parallel plate air capacitors of same capacity C are connected in series to a battery of EMF E. Then one of the capacitors is completely filled with dielectric material of constant K. The change in effective capacity of the series combination is. So, ऐसा है, आपके पास दो कैपेसिटर है, so you have more or less two capacitors, something like this, which are in series. इसका कैपेसिटी सी है, इसका कैपेसिटी भी सी है, they are in series and connected to a battery of EMF E. So you are connecting this to a battery of EMF E. Okay. Then one of the capacitors
is completely filled with dielectric material of constant k. The change in the effective capacity of the series combination. तो पहले तो ऐसे केस में मतलब फर्स्ट केस में फाइंड आउट व्हाट इज इक्विवेलेंट, चेंज कब निकालोगे? जब पहले का पता होगा, फिर दूसरे का पता होगा, फिर सेकंड वैल्यू माइनस फर्स्ट वैल्यू इज चेंज. तो पहले तो इसका फाइंड कर लो. तो यू ऑलरेडी नो इन दिस केस इक्विवेलेंट 1/C, 1 ऐसा बोल देता हूँ, इट इज 1/C + 1/C क्योंकि सीरीज में है. क्या तो आपको पता है डायरेक्टली C/2 होगा, दैट इज ऑलरेडी यू नो दैट. तो यहाँ पे आपको पता है सीरीज में होने की वजह से यू विल हैव दिस. ओके, तो C1 मिल गया. अब सेकेंड केस में, सेकेंड केस इज सिमिलर. सिर्फ यहाँ पे चेंज इतना है कि आपने दोनों में से एक केस में यू हैव फिल्ड अ डायलेक्ट्रिक हियर. दोनों में से एक कैपेसिटेंस में आपने डायलेक्ट्रिक मटेरियल भर दिया ऑफ कॉन्स्टेंट के. तो आपको पता होना चाहिए कि जब आप एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में व्हेन यू फिल अ डायलेक्ट्रिक विद डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट के, द कैपेसिटी बिकम्स के इंटू सी. capacity in presence of dielectric medium is k times of capacity in air. ये formula है, तो ये पता होना चाहिए आपको. So this is what I have done. Okay. Therefore, in this case, 1/C2 will be 1/KC + 1/C. Therefore, 1/C2 is 1/C common. 1/K + 1 मतलब K + 1/K. Therefore, you will have C2 equal to KC/K+1. Change is delta C, and delta C is nothing but C2 minus C1. This is equal to KC/K+1 - C/2. ऐसा आएगा वो. Okay, तो इसको simplify करना पड़ेगा. You have to take out whatever is common and just simplify this. So let's do it. तो उसको कर लेते हैं हम लोग. सी कॉमन K/K+1 - ½. सो यू विल हैव डेल्टा सी इक्वल टू C2K - K - 1, क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूं मैं, अपॉन 2 × K+1. ओके, this will be equal to C/2 आ गया. 2K - K is K, तो K - 1 upon 2 बाहर निकाल लिया तो K+1, तो आ गया डेल्टा सी. C/2 × K - 1 upon K+1 into K - 1 upon K+1, option number A हो गया क्वेश्चन सॉल्व. तो दिस इज हाउ यू आर सपोज टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. तो ऐसा आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना था. तो व्हाट वी हैव डन इज अ वेरी सिंपल थिंग. हमने सिर्फ यहाँ पे क्या किया, हमारे पास सीरीज कॉम्बिनेशन था दो कैपेसिटेंस का जिसका कैपेसिटी सेम है सी एंड सी. तो पहले केस में इक्विवेलेंट मिल गया हमको C/2. ओके, एंड देन दोनों में से एक कैपेसिटर में हमने डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट फिल कर दिया के, उसका कैपेसिटी चेंज हो गया एंड इट बिकम्स K × C एज शोन हियर. तो इक्विवेलेंट इस केस में आएगा आपका 1/KC + 1/C, मतलब C2 is KC/K+1. आपको चेंज पूछा है तो चेंज, यू नो चेंज इज फाइनल माइनस इनिशियल C2 - C1. तो यू जस्ट हैव टू सिंप्लीफाई एंड यू गेट व्हाट इज डेल्टा सी. क्वेश्चन नंबर 14. अ पैरेलल प्लेट एयर कैपेसिटर हैज कैपेसिटी सी फैरड एंड पोटेंशियल वी वोल्ट एंड एनर्जी ई जूल. व्हेन द गैप बिटवीन द प्लेट्स इज कंप्लीटली फिल्ड विद डायलेक्ट्रिक, बोथ वी एंड ई इंक्रीज, बोथ वी एंड ई डिक्रीज, वी डिक्रीज ई इंक्रीजेस,
v increases, e decreases. तो हमारे पास एक कैपेसिटर है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है हमारे पास एक, सो वी हैव अ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर. Something like this. Okay. उसमें हमने, उस गैप में हमने बाद में डाइलेक्ट्रिक मेटल फिल कर दिया. तो पहले क्या था, पहले इनिशियली यू डिड नॉट हैव दिस, ऐसा है. फिल करने के बाद वी और ई कैसे चेंज हुआ ये पूछा है. तो आंसर तो ऑब्वियसली बी है. क्यू एज यू नो इस केस में ये सी एयर है, दैट इज लेट अस से कॉल एज सी. इस केस में व्हेन यू फिल इलेक्ट्रिक मीडियम मटेरियल इन बिटवीन इट बिकम्स के टाइम्स ऑफ सी एयर, मतलब इट बिकम्स के सी. एंड ऑब्वियसली व्हाट यू नो इज, अगर आपको याद होगा, C is in general Q by V, है ना? This is something that you know. Q by V. Now, therefore, V is equal to Q by C. बराबर. मतलब V is inversely proportional to C if charge is constant. अगर charge constant है तो, अभी वो constant है कि नहीं है हम बाद में देखेंगे. So, जब आपने डायलेक्ट्रिक मीडियम फिल कर दिया तो कैपेसिटी इंक्रीज हुआ है, क्योंकि देखो K इंटू सी है, सी बाई के है क्या नहीं, है ना. तो आफ्टर यू हैव इंसर्टेड डायलेक्ट्रिक मटेरियल कैपेसिटी इंक्रीज हुआ है, कैपेसिटी इंक्रीज हुआ है, कैपेसिटी इंक्रीज हुआ है, तो ये डिक्रीज होगा. ओके, तो ये पता होना चाहिए. सो आफ्टर डाइलेक्ट्रिक मीडियम इज इंसर्टेड, मीडियम इज इंसर्टेड, कैपेसिटी इंक्रीजेस, कैपेसिटी जस्ट अ मिनट increases and hence V decreases. तो V तो definitely decrease हो रहा है. अब क्योंकि V decrease हो रहा है तो E decrease होगा. क्यों? क्योंकि E is, as you know, पता है आपको, half C V square. फिर आप बोलोगे नहीं नहीं ऐसा कैसा, C increase हो रहा है, V decrease हो रहा है, तो E के बारे में क्या बोल सकते हैं, कुछ नहीं बोल सकते. तो आपको पता होना चाहिए कि इसके तीन फॉर्मूलाज है, यू हैव थ्री फॉर्मूलाज ऑफ एनर्जी स्टोर्ड. तो कैसे, तो एक हाफ सी की जगह पे आप क्यू बाय वी लिख सकते हो इनटू वी स्क्वायर, तो आ जाएगा क्यू वी बाय टू, राइट. तो देयरफॉर यू विल हैव ई एज प्रोपोर्शनल टू वी, और वी तो ऑलरेडी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू सी था. कैपेसिटी इंक्रीज हुआ तो वी डिक्रीज हुआ, तो एनर्जी भी डिक्रीज हुआ. ऑप्शन नंबर बी. देखो क्वेश्चन बहुत सिंपल है, थ्योरी क्वेश्चन था. आपको ये समझना जरूरी है कि जब आप डाइलेक्ट्रिक स्लैब इंसर्ट करते हो, देखो सबसे सिंपल क्या हो सकता है, हमने दो प्लेट लिए, दोनों में से एक प्लेट को चार्ज कर दिया हमने पॉजिटिव चार्ज से, तो ये अपने आप ही नेगेटिव चार्ज यहाँ पे इंड्यूस करेगा, राइट. करेक्ट. तो इसका कुछ कैपेसिटी होगा. अब जब इतना कैपेसिटी सफिशिएंट नहीं है, हमको कैपेसिटी बढ़ाना है, इसीलिए तो हम कुछ इंसर्ट करेंगे ना, अदरवाइज व्हाई विल वी इंसर्ट समथिंग इन बिटवीन. तो हमने डाइलेक्ट्रिक मटेरियल इंसर्ट किया जस्ट टू इंक्रीज द कैपेसिटी. ओके, तो हमने इंसर्ट किया टू इंक्रीज द कैपेसिटी. कैपेसिटी इंक्रीज हुआ तो पोटेंशियल डिक्रीज होगा,
पोटेंशियल डिक्रीज होगा तो एनर्जी भी डिक्रीज होगा, बिकॉज एनर्जी इज क्यू वी बाई टू सिंस चार्ज ऑन द प्लेट इज कॉन्स्टेंट। क्वेश्चन नंबर 15th, 3 पैरेलल प्लेट एयर कैपेसिटर्स आर कनेक्टेड इन पैरेलल, ईच कैपेसिटर हैज प्लेट एरिया ए बाय 3 एंड द सेपरेशन बिटवीन द प्लेट्स इज डी 2D एंड 3D रिस्पेक्टिवली, द इक्विवेलेंट कैपेसिटी ऑफ कॉम्बिनेशन इज। आपके पास 3 पैरेलल प्लेट एयर कैपेसिटर्स है विच आर कनेक्टेड इन पैरेलल, ओके, हर एक कैपेसिटर का प्लेट एरिया सेम है, सेपरेशन जो है वो अलग अलग है। तो सबसे पहले यू शुड नो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर सी इन टर्म्स ऑफ एरिया ऑफ द प्लेट्स एंड डिस्टेंस बिटवीन द प्लेट्स। तो मैं एक काम करता हूँ, आई विल टेक दिस एंड टेल यू व्हाट इज एरिया एंड डिस्टेंस। तो the distance between these two plates is denoted by D and area of each plate is A. What do you know is formula for capacity C is A if epsilon 0 by D. Okay, right. So, 3 capacitor hai. Pehla capacitor C1 will be A by 3 kyunki sabka area jo hai wo ए बाई 3 है, इप्सिलॉन 0 बाई डी क्योंकि डिस्टेंस पहले केस में डी है, पहले कैपेसिटर के केस में डिस्टेंस बिटवीन प्लेट्स इज डी, तो ये जरूरी है। C2 विल बी ए बाई 3 इप्सिलॉन 0 बाई 2D एंड C3 इज ए बाई 3 इप्सिलॉन 0 बाई 3D, ओके राइट, क्योंकि सिर्फ डिस्टेंस बिटवीन प्लेट्स इज चेंजिंग। अब ऐसा है दे आर कनेक्टेड इन पैरेलल, तो सी पैरेलल इज C1 प्लस C2 प्लस C3, तो यू विल हैव ए बाई 3 इप्सिलॉन 0 बाई डी प्लस ए बाई 3 इप्सिलॉन 0 बाई 2D प्लस ए बाई 3 इप्सिलॉन 0 बाई 3D। तो यहां से ए बाई 3 इप्सिलॉन 0 बाई डी कॉमन, 1 प्लस 1 बाई 2 प्लस 1 बाई 3 ऐसा आएगा, एंड यू आर सपोज टू सॉल्व दिस टू फाइंड आउट इक्विवेलेंट कैपेसिटी, ओके राइट। तो ऐसा है, दिस इज समथिंग यू नीड टू नो, राइट। सो कर लो इसको मल्टीप्लाई, 1 प्लस 1 बाई 2 इज 3 बाई 2, 3 बाई 2 प्लस 1 बाई 3 दैट इज 9 प्लस 2 11 बाई 6, 11 बाई 6 तो यह आ जाएगा आपका ए बाई 3 इप्सिलॉन 0 बाई डी 11 बाई 6, तो यह आपका आ जाएगा फाइनली 11 ए इप्सिलॉन 0 बाई 18 डी, ऑप्शन नंबर बी, ओके। तो सिंपल क्वेश्चन था, सिर्फ बेसिक फॉर्मूला पता होना चाहिए, फिर एरिया ऑफ प्लेट ए बाई 3 ए बाई 3 ए बाई 3 है तीनों प्लेट्स में, डिस्टेंस डी 2D और 3D है, एंड देन आपके पास C1 C2 C3 के फॉर्मूलाज है, तो सी पैरेलल विल बी C1 प्लस C2 प्लस C3, सिर्फ सब्स्टिट्यूट करो, सिंप्लीफाई करो, यू हैव योर आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2 आइडेंटिकल पैरेलल प्लेट एयर कैपेसिटर्स आर कनेक्टेड इन सीरीज टू अ बैटरी ऑफ EMF B, 2 आइडेंटिकल parallel plate capacitors are connected in series, okay, if one of the capacitors is completely filled with dielectric material of constant K, then the potential difference of the other capacitor will become, so it is something like this, ye jo humne liya tha aisa hi hai, so let me take this first. So it is more or less like this. ये केस वन जिसमें बीच में मटेरियल नहीं था, ओके, ये केस टू, बैटरी का EMF E की जगह पे V बोला है, इतना डिफरेंस है यहां पे, तो दिस इज V, दिस इज V, ओके। तो अब the potential difference of the other capacitor will become
So this is quite simple. First of all, you need to understand कि जब हमने डायलेक्ट्रिक मीडियम इंसर्ट नहीं किया था तो यहां पे पोटेंशियल ड्रॉप V1 इक्वल टू V/2 होगा और दूसरे पे भी V2 इक्वल टू V/2 पोटेंशियल ड्रॉप होगा क्योंकि दोनों कैपेसिटर्स का कैपेसिटी सेम है तो पोटेंशियल ड्रॉप सेम रहेगा राइट. इन दिस केस पोटेंशियल ड्रॉप हियर इज V1 एंड हियर इज V2 एंड दीज टू पोटेंशियल ड्रॉप्स आर नॉट सेम क्योंकि कैपेसिटर्स का कैपेसिटी सेम नहीं है. तो व्हाट आई कैन से इज टोटल पोटेंशियल ड्रॉप डिफरेंस V इज V1 प्लस V2 है ना. अगर मैंने 10 वोल्ट का बैटरी लगाया है तो कुछ वोल्ट पहला कैपेसिटर यूज करेगा कुछ दूसरा यूज करेगा लेकिन टोटल पोटेंशियल डिफरेंस तो दोनों मिलकर यूज कर रहे हैं तो V इक्वल टू V1 प्लस V2. नाउ व्हाट यू नो इज जब जब सीरीज कॉम्बिनेशन में कैपेसिटर होते हैं तो चार्ज कंजर्व्ड होता है मतलब चार्ज सेम होता है दोनों कैपेसिटर के ऊपर. सो फॉर अ सीरीज कॉम्बिनेशन ये पता होना चाहिए दिस इज समथिंग बेसिक. कैसा होता है कि अगर मैंने पहले कैपेसिटर की पहले प्लेट को मतलब इसको पॉजिटिव चार्ज किया तो ये नेगेटिव चार्ज इंड्यूस करेगा ये नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस करेगा ये पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज इंड्यूस करेगा मतलब इन शॉर्ट अगर इस पे टोटल चार्ज क्यू है तो इस पे भी टोटल चार्ज क्यू होगा मतलब सीरीज कॉम्बिनेशन में चार्ज ऑन ईच कैपेसिटर इज सेम. पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल डिफरेंस इज सेम तो ये पता होना चाहिए. तो फॉर अ सीरीज कॉम्बिनेशन यू विल हैव charge on first equal to charge on second but as you already know that c is equal to q by v so q is equal to cv so ye aap likh sakte ho c1 v1 equal to c2 v2 correct this is how you can write but c1 is capacity of first capacitor which is filled with dielectric iski zarurat nahi hai humko by the way so c1 is kc K times of C V1 and C2 is just C V2. Okay, C हो गया आपका cancel. So what you have is, in short, you have V1 by V2 equal to 1 by K. Right? Good. अब हमको पूछा क्या है कि what is V2? They are asking you what is V2. तो यहां से तो आपको मिल गया V2 इज इक्वल टू V1 बाय K मिल गया हमको लेकिन ऐसा तो ऑप्शन है नहीं तो क्या करेंगे. तो व्हाट यू कैन डू इज यू मस्ट बी नोइंग व्हाट इज कंपोनेंडो है ना. यू शुड नो व्हाट इज कंपोनेंडो. तो हम क्या करेंगे कंपोनेंडो यूज करके V1 प्लस V2 अपॉन V2 इक्वल टू 1 प्लस K बाय K ऐसा कर सकते हैं हम लोग राइट. क्यों किया क्योंकि मुझे फाइनल आंसर में क्या दिख रहा है टोटल दिख रहा है दैट इज इंपॉर्टेंट. व्हाट आई एम सीइंग इज टोटल. ओके या तो ऐसा कंपोनेंडो करो तो आंसर मिलेगा या तो मैं दूसरा ट्रिक बताता हूं आपको. तो V1 प्लस V2 इज V by V2 इक्वल टू 1 प्लस K बाय K मतलब आपको मिल जाएगा V2 इक्वल टू KV अपॉन K प्लस 1 KV अपॉन K प्लस 1 ऑप्शन नंबर B में है. ओके अगर आपको एक कंपोनेंट नहीं यूज करना तो एक और तरीका है. हमको फाइंड क्या करना था हमको फाइंड करना था V2. वी वांटेड टू फाइंड आउट V2. ओके तो हमको यहीं से मिल गया V2 इज इक्वल टू K टाइम्स ऑफ V1 करेक्ट. तो हमको मिल गया V1 इक्वल टू V2 बाय K इक्वेशन नंबर 2 इक्वेशन नंबर 1 सब्स्टिट्यूट V1 इन इक्वेशन नंबर 1 therefore V equal to V2 by K plus V2 therefore V equal to V2 common 1 by K plus 1 therefore you will have here इसको simplify कर लेते हैं just a minute let me make some space therefore you will have V equal to V2 1 plus K by K
एंड देयर फोर यू विल हैव वी टू इज इक्वल टू के वी अपॉन के प्लस वन। तो ऐसा भी है, जरूरी नहीं आपको कंपोनेंट दो ऐसा बोल के ही करना है, इट्स नॉट नेसेसरी। तो ऐसा भी आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी वापस से आ गया। तो आइडिया ये था कि जब मैंने एक प्लेट में डायलेक्ट्रिक इंसर्ट किया है तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस वी विल बी पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द फर्स्ट कैपेसिटर प्लस सेकेंड कैपेसिटर, तो वी इक्वल टू वी वन प्लस वी टू। फिर हमको क्या पता है, चार्ज इज सी इन टू वी, और हमको पता है सीरीज कॉम्बिनेशन में दोनों प्लेट पे चार्जेस तो सेम होते हैं कम से कम, दिस इज व्हाट यू नो। तो क्यू वन इक्वल टू क्यू टू मतलब सी वन वी वन इक्वल टू सी टू वी टू, ऐसा आप बोल सकते हो, राइट। देन सी वन इज के सी एंड वी वन इज वी वन, सी टू इज सी, वी टू इज वी टू। तो यहाँ पे ये आप बेसिकली सी और सी कैंसल आउट कर सकते हो, तो यू हैव v1 इक्वल टू v2 by k, और ये v1 आपने इक्वेशन नंबर 1 में सब्स्टिट्यूट करके सिंप्लीफाई किया फॉर v2। डन। नेक्स्ट क्वेश्चन 17th, द डिफरेंस इन द इफेक्टिव कैपेसिटी ऑफ टू सिमिलर कैपेसिटर्स व्हेन जॉइंड इन सीरीज एंड देन इन पैरेलल इज 6 microfarad, द कैपेसिटी ऑफ ईच कैपेसिटर इज, द डिफरेंस इन इफेक्टिव कैपेसिटी of two similar capacitors when joined in series and in parallel is, मतलब parallel series combination minus parallel combination is equal to 6 microfarad, और दोनों capacitors जो है वो identical है, तो C1 equal to C2 equal to C है, तो CS, you know parallel combination of two identical is C by N, यहाँ पे तो N की value 2 है, नंबर ऑफ कैपेसिटर्स होता है नीचे, तीन होंगे तो सी बाय थ्री, चार होंगे तो सी बाय फोर, पांच होंगे तो सी बाय फाइव, सो ऑन सो फोर्थ। और पैरेलल में आपको पता है इट इज टू सी, दो होंगे तो टू सी, तीन होंगे तो थ्री सी, फोर सी, फाइव सी, सिक्स सी, ऐसा होता है। तो ये इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री आप इक्वेशन नंबर वन में सब्स्टिट्यूट करोगे। सो सब्स्टिट्यूटिंग टू एंड थ्री इन इक्वेशन नंबर वन, you will have C by 2 minus 2C equal to 6 microfarad. जिसको solve करो, ये हो गया आपका 1 by 2 minus 2 equal to 6 microfarad. अब यहाँ पे हमको अभी ही समझ में आ रहा है कि हमारा आंसर नेगेटिव आएगा, तो गलती कहाँ हुई, आपको पता होना चाहिए ये by 2 और ये multiplied by 2। तो जब आप सीरीज कॉम्बिनेशन बनाते हो तो कैपेसिटेंस, इफेक्टिव कैपेसिटेंस कम होता है, और जब आप पैरेलल में लगाते हो तो कैपेसिटेंस बढ़ता है। इसका मतलब मुझे सिर्फ यहाँ पे CP माइनस CS करना है, दैट्स इट, CP माइनस CS। मतलब ये है कि ये 2 यहाँ पे ऊपर जाएगा और यहाँ पे सेकेंड टर्म में ये जो 2 है ये 2 नीचे आएगा, दैट्स इट, ओके। मतलब सिर्फ टर्म्स इंटरचेंज होने वाली है, दैट्स इट, हो गया। तो यू हैव 2 माइनस हाफ, दो में से आधा गया तो 1.5, दैट इज 3 बाई 2, तो 3 सी बाई 2 इक्वल टू 6 माइक्रोफेरेड, 1 जा 2 जा 2 टू जा 4, तो सी इक्वल टू 4 माइक्रोफेरेड। तो ऑप्शन नंबर बी, दिस इज हाउ यू आर सपोज टू सॉल्व, इजी है। डिफरेंस बिटवीन पैरेलल एंड सीरीज कॉम्बिनेशन 6 माइक्रोफेरेड, दो कैपेसिटर से जिसका कैपेसिटी सेम था तो हमको पता है C1 C2 इक्वल टू C है, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में 2C होगा और सीरीज में C बाय 2 होगा, दोनों को सबट्रैक्ट करो इक्वल टू 6 लिखो, खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, द इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट अ पॉइंट नियर एंड आउटसाइड द सरफेस ऑफ अ चार्ज कंडक्टर ऑफ एनी शेप इज E1। आपको याद होगा गॉस लॉ के एप्लीकेशन में एक रैंडम शेप कंडक्टर होता है, एनी शेप मतलब रैंडम शेप, कोई फिक्स शेप नहीं है उसका, रैंडम है, एनी मतलब रैंडम। इस केस में इलेक्ट्रिक फील्ड जस्ट आउटसाइड इज गिवन बाय सिग्मा बाय एप्सिलॉन 0, वेयर सिग्मा इज सरफेस चार्ज डेंसिटी। तो इस पे जो चार्ज है
the per unit charge, charge upon area, that is sigma, right? The electric field intensity due to uniformly charged infinite thin plane sheet is E2. फिर अगर हमने एक थिन प्लेन शीट लिया है, इफ वी हैव अ थिन प्लेन शीट, लेट्स से वी हैव अ थिन प्लेन शीट, तो इफ यू रिमेंबर फॉर अ थिन प्लेन शीट अगेन विथ डेंसिटी सिग्मा, इलेक्ट्रिक फील्ड एट अ पॉइंट नियर ई टू इज सिग्मा बाय टू इप्सिलॉन जीरो. ओके, आपको E1 और E2 का रिलेशन पूछा है, सच अ जोक. तो आपको E1 बाय E2 का रिलेशन पूछा है, E1 सिग्मा बाय इप्सिलॉन जीरो है, E2 सिग्मा बाय टू इप्सिलॉन जीरो है, सिग्मा इप्सिलॉन जीरो कैंसिल, देयरफॉर E1 इक्वल टू टू टाइम्स ऑफ E2, हो गया आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी. तो एज यू कैन सी क्वेश्चंस आर रियली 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 सिंपल प्रोवाइडेड बेसिक्स. अगर आपको बेसिक्स पता है तो वेरी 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 सिंपल, एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली सिंपल. क्वेश्चन नंबर 19th है ये, दिस इज 19th. ओके, टू कॉन्सेंट्रिक स्पीयर्स केप्ट इन एयर हैव रेड आई आर एंड स्मॉल आर कॉन्सेंट्रिक. तो हमारे पास ये एक स्पीयर है, ये दूसरा स्पीयर है विद कॉमन सेंटर, इसलिए कॉन्सेंट्रिक बोला है उसको. ओके, एक का रेडियस स्मॉल आर है, दूसरे का रेडियस कैपिटल आर है. सो यू हैव स्मॉल आर, यू हैव कैपिटल आर. They have similar charge and equal surface charge density. Area same नहीं है यहाँ पे, charge density equal है. Okay, और similar charge मतलब equal charge नहीं, ये थोड़ा सा कभी कभी confused हो जाते हैं students. You see, ये पहला sphere, ये दूसरा sphere. Similar मतलब दोनों पे positive या दोनों पे negative, ऐसा बोलने का मतलब है. अगर यहाँ पे Q1 charge है plus, तो ऊपर Q2 चार्ज है पॉजिटिव अगेन, दैट इज व्हाट दे मीन बाय सिमिलर, नॉट इक्वल. अगर चार्जेस इक्वल डाल रहे हो, इक्वल अमाउंट में डाल रहे हो, तो डेंसिटी सेम नहीं हो सकती है. मुझे एक बात बताओ, मुंबई में एक किलोमीटर के एरिया में मान लो 10 लाख लोग रहते हैं, और धुले में एक किलोमीटर के एरिया में मान लो 1000 लोग रहते हैं, तो सरफेस चार्ज डेंसिटी कहां से सेम हो गया? नहीं हो सकता, राइट? करेक्ट. ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि व्हेन यू से सरफेस चार्ज डेंसिटी इज सेम, मतलब यू आर सेइंग चार्ज पर यूनिट एरिया इज सेम. करेक्ट, राइट? इफ यू से कि चार्जेस ही इक्वल है, अगर आप ऐसा मान रहे हो कि चार्जेस इक्वल है, लेकिन दोनों केस में एरिया तो अलग अलग है, तो ये आप आएगा सिग्मा वन ए वन सिग्मा टू ए टू. तो व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड इज, अगर डेंसिटी सेम है तो कैंसल हो गया, तो एरिया सेम नहीं हो सकता. दिस इज समथिंग दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड. मैं इन शॉर्ट बता देता हूं, सिमिलर चार्ज हो सकता है अगर सरफेस चार्ज डेंसिटी इक्वल है, लेकिन इक्वल चार्ज नहीं होगा यहाँ पे. अगर चार्ज डेंसिटी इक्वल है तो अमाउंट ऑफ चार्ज इक्वल नहीं होगा, क्योंकि एरियाज इक्वल नहीं है. मान लेते हैं दो स्पीयर थे, दोनों का एरिया इक्वल था, फिर बोल सकते हो इक्वल चार्ज इक्वल सरफेस चार्ज डेंसिटी. तो यहाँ पे एक गलती नॉर्मली होती है, सिमिलर चार्ज मतलब दोनों पॉजिटिव है दोनों नेगेटिव, दे आर नॉट सेइंग क्यू वन इक्वल टू क्यू टू, नो. ओके, गुड. इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट देयर कॉमन सेंटर इज, ये जो सेंटर कॉमन है ओ, इस पे पोटेंशियल कितना है? इजी है. पोटेंशियल ड्यू टू स्पीयर वन कितना आएगा? पोटेंशियल ड्यू टू स्पीयर वन विल बी वी वन, दैट इज आपको पता है, ऑफ कोर्स आपको पता है, इट इज 1/4 pi epsilon 0. पहले पे जितना भी चार्ज होगा, मान लो पहले पे चार्ज है इफ यू वांट Q1 बाय R,
सेकेंड पे पोटेंशियल कितना होगा, सेकेंड की वजह से सेंटर पे पोटेंशियल कितना होगा, क्यू टू बाई आर. सो दिस इज पोटेंशियल एट सेंटर ड्यू टू इनर स्पीयर, दिस इज पोटेंशियल एट सेंटर ड्यू टू आउटर स्पीयर. ओके, नाउ यू नो सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा इज चार्ज अपॉन एरिया. तो चार्ज इक्वल टू सिग्मा इनटू एरिया, और सिग्मा वन सिग्मा टू इक्वल है, उन्होंने बोला ये इक्वल सरफेस चार्ज डेंसिटी. तो मैं इसको लिख सकता हूं 1/4πε0 सिग्मा ए वन ओके अपॉन आर. यू नो व्हाट इज एरिया, व्हाट इज एरिया, एरिया ऑफ स्पीयर 1/4πε0 एरिया ऑफ स्पीयर इज 4πr² / r. 4π cancel, r cancel. So you have this equal to sigma r upon epsilon 0. Similarly, in second case, you have 1/4πε0 q2 is sigma a2 by r. This is 1/4πε0. Sigma 4πr² / r, 4π cancel, r cancel. This is sigma r by epsilon 0. हमको पूछा है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट द कॉमन सेंटर. तो टोटल पोटेंशियल एट द सेंटर O इज पोटेंशियल ड्यू टू 1 प्लस पोटेंशियल ड्यू टू 2 सुपरपोजिशन प्रिंसिपल. कॉमन सेंटर पे टोटल पोटेंशियल होगा पोटेंशियल ड्यू टू फर्स्ट प्लस पोटेंशियल ड्यू टू सेकेंड. तो ये आएगा आपका सिग्मा आर बाय इप्सिलॉन जीरो, इप्सिलॉन जीरो प्लस सिग्मा कैपिटल आर बाय इप्सिलॉन जीरो, मतलब सिग्मा बाय इप्सिलॉन जीरो कॉमन निकाल लो, स्मॉल आर प्लस कैपिटल आर. ऐसा है क्या? ऐसा ऑप्शन नंबर ए में है. तो आंसर खत्म. दिस इज हाउ यू आर सपोज टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. Next and the last for today's session, two charges of equal magnitude Q are placed in air at a distance 2a apart. तो हमारे पास दो charges है, इनको 2a distance पे रखा है. A third charge -2Q is placed at midpoint. तो if I have kept one charge Q and another charge Q at a distance of 2a, और उसके मिड पॉइंट पे हमने एक माइनस टू क्यू रखा है, तो ये a हो गया, ये डिस्टेंस a हो गया क्योंकि टोटल डिस्टेंस 2a था. द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम इज, आपको पता होना चाहिए पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला. देखो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला मैं स्ट्रेट अवे बताऊंगा, 1/4πε0 कॉन्स्टेंट कॉमन निकाल लो और सारे कॉम्बिनेशन ले लो, मतलब क्यू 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 अपॉन आर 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 प्लस प्लस क्यू वन क्यू टू आर वन टू क्यू वन क्यू थ्री आर वन थ्री क्यू टू क्यू थ्री आर टू थ्री, जितने भी है सारे के कॉम्बिनेशन. अगर चार चार्जेस होते, अगर चार होते चार्जेस तो कॉम्बिनेशन कैसे बनता, Q1 Q2 मतलब 1 2 Q1 Q3 Q1 Q4 है ना, Q2 Q3 Q2 Q4 3 4. यहाँ पे तीन चार्जेस है तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला पता होना चाहिए. एंड वी डोंट हैव दैट मच ऑफ टाइम टू कीप रिवाइजिंग ये फॉर्मूला कैसे आया, ये कैसे आया, याद कैसे रखना है. तीन चार्जेस है ना, 1 2 3 चार्जेस है. मैं मान लेता हूँ दिस इज चार्ज नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3. तो क्या करना होता है इस केस में, तीनों कॉम्बिनेशन लो, Q1 Q2 अपॉन R12 प्लस Q1 Q3 अपॉन R13 प्लस Q2 Q3 अपॉन R23 इनटू 1/4πε0, दैट इज पोटेंशियल एनर्जी फॉर्मूला. तो ये आपको मिलेगा U इक्वल टू 1/4πε0. What is Q1? Is Q. Q2 is Q.
है ना, अपॉन आर वन टू, वन और टू में डिस्टेंस है टू ए अपॉन टू ए. क्यू वन क्यू थ्री, क्यू वन इज क्यू, क्यू थ्री इज माइनस टू क्यू, माइनस टू क्यू डिस्टेंस इज ए. प्लस क्यू टू क्यू थ्री, क्यू टू इज क्यू, क्यू थ्री इज माइनस टू क्यू डिस्टेंस इज ए. ओके, तो वन अपॉन फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू स्क्वायर बाय टू ए. ओके, क्योंकि क्यू इंटू क्यू इज क्यू स्क्वायर. ये टर्म और ये टर्म सेम ही है, तो टू टाइम्स ऑफ प्लस टू टाइम्स ऑफ. ओके, अभी प्लस की जगह माइनस की हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है, तो आप लिख सकते हो प्लस के माइनस माइनस टू टाइम्स ऑफ टू क्यू स्क्वायर अपॉन ए. तो ये आपको मिल जाएगा वन बाय फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू स्क्वायर बाय टू ए माइनस फोर क्यू स्क्वायर बाय ए. तो ये मिल जाएगा वन अपॉन फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू स्क्वायर बाय ए कॉमन वन बाय टू माइनस फोर. तो ये आपको मिल जाएगा वन अपॉन फोर पाई एप्सिलॉन जीरो क्यू स्क्वायर बाय ए. हाफ में से चार गए तो माइनस थ्री बाय टू दैट इज माइनस सेवन बाय. ये आपका आएगा, देखो चार में से आधा गया, तीन पॉइंट पांच, साढ़े तीन, थ्री एंड हाफ, थ्री पॉइंट फाइव, थ्री पॉइंट फाइव मतलब सेवन बाय टू. तो सेवन बाय टू यहाँ लिख लेते हैं, सेवन बाय टू विद नेगेटिव साइन ऑफ कोर्स, क्योंकि हाफ में से चार गया तो नेगेटिव आएगा. तो ये मिल जाएगा आपको माइनस सेवन क्यू स्क्वायर अपॉन एट पाई एप्सिलॉन जीरो ए, ऑप्शन नंबर डी, खत्म. दिस इज हाउ यू आर सपोज टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. फॉर्मूला पता होना चाहिए पोटेंशियल एनर्जी का, दैट्स इट. ओके, सो वी आर डन फॉर द डे एंड वी विल स्टॉप हियर, वी विल कंटिन्यू विद मोर क्वेश्चंस टुमारो.